अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं तमाम दोस्त मेरे खैर खैरियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गादी खां से। सबसे पहले मैं अपने भाइयों का, दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो मेरे दोस्त, मेरे भाई मेरी वीडियो और दिलचस्पी से देखते हैं। आज मेरे दोस्त ये देखिए मेरे भाई, मैं आपको एक ज़बरदस्त मैं आपको ऑस्ट्रेलियाई और ब्रीड में आपको दिखा रहा हूँ, बहुत ही ज़बरदस्त। और ये देखें आप इनका, सबसे पहले आप इनका हमाना देखें। और ऐसी ऑस्ट्रेलिया में ब्रीड में आपको बहुत ही, मैं अपनी ज़ाती जो हमारी अपनी ब्रीड होती है ना, और वो मैं आपको एक अच्छी ब्रीड में आपको अच्छा शौक़ करवाना चाहता हूँ। और बहुत ही ज़बरदस्त, और 2 बच्चों के साथ ये बकरी है, और ये 2 इनके बच्चे हैं, और एक इसके साथ फ़ीमेल है और एक इसका एक मेल है। फ़ीमेल मेल कौन सा है? सॉरी, दोनों फ़ीमेल हैं। और ये देखें, और दोनों ये फ़ीमेल है, एक ब्लैक में आ रही है और दूसरी जो है ना वो वाइट में आ रही है। और इनका हमाना जो आप देखो ना, और मेरे दोस्त, और हमाना इसका माशाल्लाह बहुत ही बड़ा इनका हमाना, और ऐसे पूरा पाकिस्तान में आप ये कहीं भी आपको नहीं मिलेगी। बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे हाज़िर है। अगर ये आपको चाहिए तो और मुझे कॉल करें, इंशाल्लाह मैं आपको कॉल पर रेट बताऊँगा, वीडियो में मैं आपको रेट नहीं बताता, ठीक है मेरे भाई। और ये देखें आप इनका हमाना देखें माशाल्लाह, और आपकी सोच से भी ज़्यादा इनका दूध होगा। और चीज़ आप ये देख लें, ज़बरदस्त चीज़ है। और ये दिखा, और देखें, और माशाल्लाह ये चीज़ है आप देखें माशाल्लाह। और बकरी का दूसरा सूआ है, बूढ़ी बकरी नहीं है, नौजवान और जंग बकरी है माशाल्लाह। बिल्कुल आँखें भी बिल्कुल वाइट हैं, और चीज़ आप देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त है। और मेली है, दलाया नहीं है इनको बिल्कुल, बाकी वाइट और गुलाबी चेहरे में है। चीज़ आप ये देख लें माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़। आप इनके हमाने देखें सर, ये हमाना आप इनका देखें माशाल्लाह। चीज़ आप ये देख लें सर, ज़बरदस्त ये है, ये देख लें माशाल्लाह। इधर ये चीज़ आप चेक करें, छोड़ ले माना पकड़ गए फलें को, ठीक है सर। और लोकेशन मेरी डेरा गादी खान, जंप रोड, पुलशरा, बिस्मिल्लाह गोट फार्म। अगर आप इसको कार्गो मंगवाना चाहते हैं, मैं कार्गो भी भेज सकता हूँ। खुद आना चाहते हैं, खुद भी आ सकते हैं। और चीज़ आप ये देख लें माशाल्लाह, आउट क्लास ऑस्ट्रेलिया ब्रीड मैं आपको दिखा रहा हूँ। और बहुत ही ज़बरदस्त दूध के लिहाज से जो ये नस्ल है ना, और बहुत ही ज़्यादा है। ऐसी ब्रीड को कोई ब्रीड भी क्रॉस नहीं करती जो ये ब्रीड दूध के लिए होती है। और मौसम के लिहाज से भी सही है, सर्दी गर्मी ये भी बर्दाश्त कर लेती है। दूध के लिहाज से माशाल्लाह ये ज़्यादा हैवी है। और यही बकरियां जो होती हैं मुकाबले करते हैं, मेले जीत जाती हैं, लाखों पे चली जाती हैं, और यही ब्रीड होती है माशाल्लाह। ब्रीड आप ये देख लें, अगर आप दिलचस्पी रखते हैं ऐसी चीज़ की ना, मुझसे रब्ता करें, इंशाल्लाह मैं आपको भेज सकता हूँ। और चीज़ आप ये देख लें माशाल्लाह ज़बरदस्त। और इनका हमाना आप देख लें, तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसी चीज़ आप पहली बार देख रहे होंगे, अगर ये चीज़ आप रखें तो और इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा देगी, आपके घर का दूध पूरा करेगी। ब्रीड आप ये देख लें, और ये इनके बच्चे हैं। और ये देखें आप इन दोनों फ़ीमेल, और इनकी एज जो है ना सिर्फ है कोई 17-18 दिन इनकी एज है। और देखें दोनों मासूम माशाल्लाह। और ये देखें माशाल्लाह, चलते फिरते आपको दिखा रहा हूँ। एक्टिव एंड डबल हड्डी में, बकरी भी डबल हड्डी में और बच्चे भी डबल हड्डी में। चीज़ आप देख लो माशाल्लाह। अभी इनको बच्चे को दूध बहुत पिला लिया है, आप ज़्यादा इतना नहीं पिलाना चाहते क्योंकि इसका बकरी का दूध जो है ना बहुत ज़्यादा इजाफी है। और बकरी भी आपके सामने को जो भी डालो खा लेती है, बरसीन वगैरह, चारा वगैरह जो भी मर्ज़ी करे, आप बेफिक्र होकर आप डाल सकते हैं। और सिर्फ इनकी प्राइस जो होगी ना वो मैं आपको कॉल पर बताऊँगा, वीडियो में नहीं बताना चाहता। जो लेना चाहता है मुझसे रब्ता करें, ठीक है सर। ऊपर मेरा नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करें। बकरी का दूसरा सुबह, बूढ़ी बकरी नहीं है, नौजवान और जंग बकरी। पहले एक सुबह दिया हुआ था और दूसरा सुबह अभी बकरी ने दिया। ये बच्चे ये दोनों हैं, ठीक है सर। और ये देखें माशाल्लाह, आप इनके हमाने देखें, और ये देखें आप इनका हमाना माशाल्लाह। चीज़ आप देख रहे हैं सर, ये देखें, ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त है, ठीक है सर। आप देखें, मुझे पता है मैं कार्गो करता हूँ, आपको फिर भेज भी देता हूँ, खुद भी आ सकते हैं माशाल्लाह, ठीक है सर। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, हमारा सब्सक्राइबर बने।
7 घंटे के निशान को प्रेस कर दे तक मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है सर। और देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़, ऐसी चीज़ अच्छी लेने के लिए मुझसे रब्ता करना। और ये बकरी देखें। ठीक है सर, और हमें देखिए इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।